इतनी लेट क्या आया तू? भैया सर्दी आ गई ना, तबीयत बहुत खराब। आज ना एक बहुत प्यारा देसी काढ़ा बता रहा हूँ, घर में सबको ये पिला देना, जितने भी मेंबर है। क्या करना, 1 गिलास पानी गर्म करना, उसमें तुलसी, ठीक है, साथ में थोड़ा सा जायफल, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और साथ में थोड़ा सा गुड़ बना लेना पूरे परिवार के लिए, सबको पिला देना। एक तो इम्यूनिटी बूस्ट करेगा, डाइजेशन अच्छा करेगा, बॉडी को डिटॉक्स भी करेगा और सर्दी में तुम्हें हर बीमारी से बचाएगा भी। तो पूरे फैमिली को पिला देना और पूरे परिवार तक ये बात पहुंचा देना, ठीक है बेटा? आगे से लेट नहीं होना।